प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संशोधित नागरिकता कानून सीएए के विरोध को लेकर गुरुवार को कांग्रेस और अन्य विपक्षी दलों पर निशाना साधा था। उन्होंने कहा था कि सीएए पर जारी प्रदर्शन संसद के खिलाफ है। पीएम मोदी ने कहा था कि जो भारत की संसद के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं, मैं उनसे कहना चाहता हूं कि जरूरत पाकिस्तान की कृत्यों को विश्व मंच पर उजागर करने की है। यदि आप प्रदर्शन करना चाहते हैं तो आप पाकिस्तान के खिलाफ पिछले 70 सालों के कृत्यों के खिलाफ प्रदर्शन करें और अपनी आवाज उठाइए। आप में उसके लिए साहस होना चाहिए। साथियों, जो लोग आज भारत की संसद के खिलाफ आंदोलन कर रहे हैं, मैं उन्हें कहना चाहता हूं कि आज जरूरत अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पाकिस्तान की हरकतों को बेनकाब करने की है। अगर आपको आंदोलन करना ही है तो पाकिस्तान के पिछले 70 साल के कारनामों के खिलाफ आंदोलन करना चाहिए, आवाज उठानी चाहिए, आपके अंदर एक दम होना चाहिए। अगर आपको नारे लगाने ही है तो पाकिस्तान में जिस तरह अल्पसंख्यकों पर अत्याचार हो रहा है उसके खिलाफ नारे लगाइए। अगर आपको जुलूस निकालना ही है तो पाकिस्तान के आए दलित, पीड़ित, शोषितों के समर्थन में जुलूस निकालिए। अगर आपको धरना देना ही है तो पाकिस्तान की करतूतों के खिलाफ धरना दीजिए। अब वहीं इस पर बॉलीवुड गलियारों से भी रिएक्शन आने शुरू हो गए हैं। बॉलीवुड के मशहूर डायरेक्टर अनुराग कश्यप ने इस संबंध में एक ट्वीट किया है जो सुर्खियों में बना हुआ है। आपको बता दें कि अनुराग कश्यप ने ट्वीट करते हुए कहा कि कभी कभी लगता है पाकिस्तान नहीं होता तो मोदी जी के पास बात करने के लिए कुछ भी नहीं होता। काम तो खैर वो वैसे भी तभी करते हैं जब आसपास कैमरे होते हैं। बॉलीवुड डायरेक्टर अनुराग कश्यप ने इस तरह यह ट्वीट कर पीएम मोदी पर निशाना साधा है। अनुराग कश्यप के इस ट्वीट पर ट्विटर यूजर्स भी खूब रिएक्शन दे रहे हैं। हालांकि यहां पहला मौका नहीं है जब अनुराग कश्यप ने किसी मुद्दे को लेकर पीएम मोदी पर निशाना साधा हो। इससे पहले भी वो कई मौकों पर पीएम मोदी पर निशाना साध चुके हैं।